चैनल दान शो को और घंटी का बटन जरूर दबाइए। ऐसी खाना है और दूसरे राउंड में हारने वाले को एक जलजीरा मिलाया जाएगा और तीसरे राउंड में जो हारेगा उसके दो जलजीरे मिलाए जाएंगे। तो चलिए शुरू करें। तो आज की सजा कुछ नहीं है, यही सजा है। तो चलिए शुरू करते हैं, पहला राउंड शुरू करते हैं। चल करना 1 2 3। तो कल्पना हार चुकी है। जैसे कि हमने बताया था दोस्तों, पहले राउंड में जो हार गया उसको जल्दीरा। अब ये फाड़ लेते हैं। दूसरा राउंड चल करना 1 2 3 कर ले। 1 2 3। जैसे कि हमने बताया था 2 जलजीरे एक डाल लेते हैं। चम्मच हटाओ जी, पकड़ो यार। तो दोस्तों तीसरा राउंड शुरू करते हैं। 1 2 3। हाँ नहीं, बहुत खट्टी है, नहीं खा रही अपनी कपड़ा। तो कल्पना को मैंने तीनों राउंड में हराया, तीनों में। तो इसकी तो मैगी स्पाइसी बन गई दोस्तों। तो इसलिए आज का वीडियो में, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें जरा। और देखते रहिए दान शो। बाय बाय।